So yesterday we started with marketing chapter and we were doing marketing philosophies. Philosophies. Can you name all the philosophies, Sara? The production on a concept, product concept, marketing concept, selling concept, and societal concept. That's correct. Just one error. You should have said selling first and then marketing, right? Yes. And then we have societal marketing. क्विकली एक बार रिवाइज करते हैं. इसमें हमने क्या किया था? सो प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट में हमने कहा था दैट प्रोड्यूस ऑन अ लार्ज स्केल सो दैट एवरेज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन गोज डाउन विच विल मेक योर प्रोडक्ट अफोर्डेबल फॉर द कस्टमर्स एंड मेक योर प्रोडक्ट अवेलेबल एट डिफरेंट प्लेसेस. सो द फोकस शुड बी ऑन अफोर्डेबिलिटी एंड availability and you will be able to earn profits like that. Selling was no problem. Then came the product concept. As the supply increased, as the competition increased, now the focus had to be shifted to product improvement, because your product will not be sold just because if it's affordable and available. You need to have a good quality product. Then even if your product is good quality, still it will not be sold if you do not indulge in aggressive advertising and sales promotion activities. So if you want to sell your product, you have to engage in advertising. But here it was believed or it was assumed that selling is the main thing. Even if you have to manipulate the customer, do that. But then later on with time, it was felt that in the long run, customer satisfaction is the most important thing. If you want to survive and make profits in the long run, you have to focus on customers' needs. In this, we wrote identify a need and fill it. Yes? Okay, Samriddhi, ek bar read karke bataye, what did we write in the marketing concept? All decision-making organizations, it assumes that in the long run, an organization can achieve its objective of maximization of profits by identifying the needs of the present and prospective buyers who satisfy them in an effective way. The basic goal of a firm then is to identify the needs and needs. Correct. Theek hai, Ashish. So this much we had written. ओके इसमें एक और चीज हम रीड करेंगे बुक से. ओपन योर बुक पेज 308. टू सम अप द मार्केटिंग कॉन्सेप्ट इज बेस्ड ऑन द फॉलोइंग पिलर्स. फर्स्ट आइडेंटिफिकेशन ऑफ मार्केट और कस्टमर हु आर चोजन एज द टारगेट ऑफ मार्केटिंग एफर्ट. सो यू हैव टू सी आपके टारगेट कस्टमर्स कौन है. मतलब जैसे लेट्स से इफ वी टॉक अबाउट अ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट, तो हमारे लिए टारगेट कस्टमर हो गया फीमेल्स mostly, and usme bhi hum age define kar sakte hain, let's say from 15 to 40 years we have to target. So that is our target customer. So identifying the market or customer as the target. Second, understanding needs and wants of customers in the target market. Ab aapne dekh liya ki ye area hai jisme mujhe apna product sell karna hai, usme क्या नीड्स और वॉन्ट्स है कस्टमर्स की, दैट आई विल हैव टू अंडरस्टैंड. डिवेलपमेंट ऑफ प्रोडक्ट और सर्विसेज फॉर सेटिस्फाइंग नीड्स ऑफ द टारगेट मार्केट. अब मैंने अंडरस्टैंड कर लिया नीड्स, नाउ आई विल डिवेलप अ प्रोडक्ट विच इज सूटेबल फॉर दोज नीड्स. सेटिस्फाइंग नीड्स ऑफ द टारगेट मार्केट बेटर देन द कंपेटिटर्स. यस, प्रोडक्ट अब डिवेलप हो गया, नाउ आई हैव टू सेटिस्फाई द नीड्स ऑफ द कस्टमर्स बेटर देन माई कंपेटिटर्स. Doing all this at a profit. Since we are talking about business organizations, profit is the main objective. Thus, the focus of the marketing concept is on customer needs, and the customer satisfaction becomes the means to achieving the firm's objective of maximizing profit. The purpose of marketing is to generate customer value at a profit. Customer ko bhi achhi cheez mile,
और आपको भी प्रॉफिट मिले, दैट इज द आइडियल सिचुएशन। तो अच्छा, ये आप बुक से ही रीड कर लेंगे। पिलर्स ऑफ द मार्केटिंग कॉन्सेप्ट इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज जनरली वो सिर्फ कॉन्सेप्ट ही पूछते हैं, बट स्टिल वी विल रीड इट वंस नाइसली, वैसे मुश्किल नहीं है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ द टारगेट मार्केट और द टारगेट कस्टमर्स, अंडरस्टैंडिंग देयर नीड्स, डिवेलपिंग अ प्रोडक्ट सूटेबल फॉर देयर नीड्स, satisfying the needs of the customers better than the competitors and doing all this at profit. Do you understand? Yes, Atharv. तो हम marketing concept लिख रहे थे, उसी में आप लिख दें read the pillars of marketing concept फ्रॉम बुक, पेज लिख दो वहां पे, एक दो पेजेस आगे पीछे हो सकते हैं आपके और मेरी बुक में। तो इसमें मेनली क्या है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ द टारगेट मार्केट, अंडरस्टैंडिंग द नीड्स एंड वॉन्ट्स ऑफ द कस्टमर्स इन दैट टारगेट मार्केट, डिवेलपिंग प्रोडक्ट अकॉर्डिंग टू दैट, सैटिस्फाइंग नीड्स बेटर देन द कंपेटिटर्स, and the last one doing all this at profit. ये हमने pointers लिख दिए, okay? Now the last one, मैंने कल इसके बारे में बात कर ली थी, societal marketing concept. Customer needs satisfy करना जरूरी है, absolutely. बट अलॉन्ग विद दैट हमें सोसाइटी को भी खराब नहीं करना है, एनवायरनमेंट को खराब नहीं करना है, एनवायरमेंटली फ्रेंडली मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन यूज करने हैं, लोगों की हेल्थ का भी ध्यान रखना है, एथिकल बिजनेस करना है, बेसिकली एथिक्स को फॉलो करना है। हैव यू रिटन टिल हियर? चलो आगे चलते हैं। The marketing concept as described in the preceding section cannot be considered as adequate if we look at the challenges posed by social problems like environmental pollution, deforestation, shortage of resources, population explosion and inflation. So many social problems. मान लीजिए अब मैं अपने customers को तो अच्छा product देती हूँ, but जहाँ पे मैंने factory set up किया है वहाँ पे मैंने इतने सारे trees को cut कर दिया है to set up my factory. Now this is something really bad for the environment. तो अब ये चीजों को भी आपको ध्यान में रखना है। It is so because any activity which satisfies human needs but is detrimental to the interests of the society at large cannot be justified. आप बोल दो कि हम human needs को fulfill कर रहे हैं बट सोसाइटी को खराब कर रहे हैं, दिस के नॉट बी जस्टिफाइड। द बिजनेस ओरिएंटेशन शुड देयरफॉर नॉट बी शॉर्ट साइटेड टू सर्व ओनली कंज्यूमर्स नीड्स। वी कांट बी शॉर्ट साइटेड कि बस कस्टमर नीड सेटिस्फाई करो, दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। वी हैव टू बी फार साइटेड। सस्टेनेबल डिवेलपमेंट मतलब अभी हम डिवेलपमेंट कर रहे हैं बट वी ऑल्सो टेक केयर ऑफ द Absolutely, that is sustainable development. It should also consider large issues of long-term social welfare as illustrated above. The societal marketing concept holds that the task of any organization is to identify the needs and wants of the target market and deliver the desired satisfaction in an effective and efficient manner so that the long-term well-being of the customers and the society is taken care of. Thus, the societal marketing concept is the extension of the marketing concept. Marketing important hai, marketing concept. Usi mein ek cheez add kar do. That is society ka dhyan rakhna hai. So that's why they're saying this is an extension of the marketing concept. Now this is an important sentence jo case studies mein kai baar aata hai. Apart from the customer satisfaction, it pays attention to the social, ethical and ecological aspects of marketing. There are large number of issues that need to be attended. Do you get an idea? तो जो social problems हैं, हम उनको बढ़ाएं नहीं, हम उनको कम करें along with satisfying the needs of the customers.
दैट इज व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. एनी एक्टिविटी विच सैटिस्फाइज ह्यूमन वॉन्ट्स और ह्यूमन नीड्स बट इज डेट्रीमेंटल टू द इंटरेस्ट्स ऑफ द सोसाइटी एट लार्ज cannot be justified. लिखेंगे यहां तक. ओके. यस. We'll go with the broader one, Vishy. देखो जो सोसाइटल मार्केटिंग है वो ये तो नहीं कहता कि अपने कस्टमर्स को खराब प्रोडक्ट दो, ऐसा तो ये नहीं कहता, क्योंकि इसमें मार्केटिंग कॉन्सेप्ट है तो कस्टमर सेटिस्फेक्शन का ध्यान रखना है, जिसके लिए प्रोडक्ट क्वालिटी अच्छी होना जरूरी है. पर साथ ही अगर आप इकोलॉजिकल वर्ड बोल रहे हो तो वो यही है, राइट? तो योर डाउट वाज कि अगर प्रोडक्ट क्वालिटी लिखा है और साथ में इकोलॉजिकल लिखा है तो हम क्या लिखेंगे, प्रोडक्ट या दिस? तो द आंसर इज दिस. आई थिंक यू अंडरस्टैंड कि मार्केटिंग में हम कस्टमर की सेटिस्फेक्शन का ध्यान तो रखेंगे, उसको अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट देंगे, साथ ही एनवायरमेंट का भी ध्यान रखेंगे. ओके. यस एवरीवन, आगे बढ़ सकते हैं. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है उसे केस स्टडीज के लिए. अपार्ट फ्रॉम द कस्टमर सेटिस्फेक्शन इट पेज अटेंशन टू द सोशल एथिकल एंड इकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ मार्केटिंग. And the last sentence, the societal marketing concept holds that the task of any organization is to identify the needs and wants of the target market and deliver the desired satisfaction. Word to word cram करने की जरूरत नहीं है, just get an idea and learn the keywords. In an effective and efficient manner, so that the long-term well-being of the consumers and the society is taken care of. So यहाँ पे well-being of customers भी आ गया और society भी आ गया. Is that okay for you? ओके. अब आप मुझे केस स्टडी का आंसर बताएंगे.
लिख लिया विषय आता है? ओके यहाँ पे एक वर्ड मिस हो गया एंड डिलीवर द डिजायर्ड सैटिस्फेक्शन इन एन इफेक्टिव एंड एफिशिएंट मैनर. ओके नाउ एवरीवन विल टेल मी द आंसर इन द चैट बॉक्स. दिस इज लाइक अ वन मार्क क्वेश्चन. अमर इज एंगेज्ड इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ रेफ्रिजरेटर्स. ही सर्वेड द मार्केट एंड फाउंड दैट customers need a refrigerator with a separate provision of water cooler in it. He decided and launched the same refrigerator in the market. Identify and explain the marketing philosophy involved. Chat box mein direct message quickly. I'm afraid aap mein se kuch bachon ne sahi answer nahi diya hai. And I don't know the reason. Similar example is in the book which I also marked. Yes, Atharv correct, Samriddhi correct. आपने customers की need को study किया और उनको वैसा ही product offer किया. What is it, Sara? Yes, the marketing concept. This is the marketing concept. Okay. Now, इस टॉपिक में विषय अभी ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ. We have to learn this table. What is this table showing? वैसे तो सेम ही चीज है. प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट, सेलिंग, मार्केटिंग, सोसाइटी मार्केटिंग. इनमें स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, मेन फोकस क्या है, मीन्स क्या है और एंड्स क्या है, ये हमें अच्छे से लर्न करना पड़ेगा. Because sometimes they ask in the case study, in the question, जैसे selling concept है suppose. Also write its means and ends. Also write the means and ends of the concept. या also write the main focus of the concept. तो ये table हमें पूरी तरह से learn करना होगा. Okay? So how will we do that? इसके लिए एक proper हम chart बना लेते हैं और समझते भी हैं, साथ साथ लर्न भी करना पड़ेगा ये वाला आपको अच्छे से. जैसे प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट, सेलिंग कॉन्सेप्ट, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट और सोसाइटी मार्केटिंग कॉन्सेप्ट. ये है क्या वैसे टॉपिक का नाम है डिफरेंसेस इन ऑल दीज फिलोसफीज. डिफरेंसेस इन द मार्केटिंग मैनेजमेंट फिलोसफीज. Now, the first point is starting point. देखो starting point मतलब क्या? Production concept में as the name says, production पे ही focus होता है, producing on a large scale. तो इसका starting point है factory, because the production takes place in the factory, right? Then product concept is improvement of the product, quality of the product. Here also the focus is on the product
एंड प्रोडक्ट इज मैन्युफैक्चर्ड इन द फैक्ट्री, सो इसका स्टार्टिंग पॉइंट भी है फैक्ट्री. ये ऐसे आपको लर्न करना होगा. हियर ऑल्सो फैक्ट्री, हियर ऑल्सो फैक्ट्री. सेलिंग कॉन्सेप्ट, हियर वी से कि प्रोडक्ट को सेल करना है तो आपको ज्यादा से ज्यादा एडवर्टाइजमेंट करनी चाहिए, प्रमोशन करनी चाहिए. हियर ऑल्सो द फोकस इज ऑन द प्रोडक्ट, ऑन सेलिंग द प्रोडक्ट. एंड फॉर दैट प्रोडक्ट का स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा? फैक्ट्री, अगेन फैक्ट्री. बट मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में द फोकस इज कस्टमर, नॉट द प्रोडक्ट, कस्टमर. एंड सो द स्टार्टिंग पॉइंट वुड बी मार्केट, क्योंकि कस्टमर मार्केट में होता है. एंड सोसाइटल मार्केट में मार्केट भी फोकस है, क्योंकि कस्टमर सेटिस्फेक्शन भी यहाँ जरूरी है और सोसाइटी भी फोकस है. तो यहाँ पे आपके दो स्टार्टिंग पॉइंट है, मार्केट एंड सोसाइटी. डू यू अंडरस्टैंड? So please also try to memorize it. Factory, factory, factory. Market, market and society. Then, main focus. Main focus. Here we the main focus is quantity of the product, कि ज़्यादा से ज़्यादा बनाओ, quantity. Here quality is the focus, अच्छे से अच्छा product की quality होनी चाहिए. So quality, performance, features of product. Quality, performance, features of product. Here, selling में main focus is existing product. Product पे ही focus है. Actually उसको कैसे sell करना है उस पे focus है. But product is the main focus. वो जो हम promotion की बात करेंगे वो आप अगले point में लिखेंगे, means में. Here the focus is customer needs. And here the focus is customer's needs along with society's well-being. Customer needs and society's well-being. Means. Means matlab zariya. How will you reach your target? Through what means? So here the means is कैसे हम profit कमाएंगे? By focusing on availability and affordability of the product. Availability and affordability. Then, here, how will I reach my target? Through product improvements. Similar सा लगेगा आपको, but बच्चे आपको ऐसे ही learn करना होगा. Product improvements is the means through which I will reach my target. And what is my target exactly? Yes, profit. Here, how will I reach my target? By selling and promoting. Selling and promoting. Then, marketing concept mein, what is the means?
इंटीग्रेटेड मार्केटिंग, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग व्हाट डज इट मींस? इंटीग्रेटेड मतलब इट हैज अ लॉट ऑफ थिंग्स इन इट, मतलब बहुत सारी चीजें एक ही चीज में आ रही है. इंटीग्रेटेड मार्केटिंग मीनिंग यू हैव टू टेक केयर ऑफ एवरी एस्पेक्ट ऑफ मार्केटिंग. अब एवरी एस्पेक्ट ऑफ मार्केटिंग, अभी हम ये चैप्टर पढ़ेंगे तभी आपको आगे समझ में आएगा कि मार्केटिंग में कितनी सारी चीजें होती हैं. जैसे अगर आपने स्कूल में चैप्टर सुना हो तो हम मार्केटिंग में बात करते हैं लाइक 4 P's के बारे में. 4 P's, प्रोडक्ट, प्राइस, प्रमोशन एंड प्रोडक्ट प्राइस प्रमोशन एंड विच वन एल्स, अगर आपने सुना हो सारा एंड समृद्धि प्लेस, राइट? तो 4 P's के बारे में बात करते हैं. मीनिंग मार्केटिंग हैज अ लॉट ऑफ एस्पेक्ट्स एंड वी हैव टू टेक केयर ऑफ ऑल द एस्पेक्ट्स, दैट इज इंटीग्रेटेड मार्केटिंग. हर चीज पे फोकस करना पड़ेगा मार्केटिंग से रिलेटेड. एंड हियर ऑल्सो द मीन्स इज इंटीग्रेटेड मार्केटिंग. तो नॉट जस्ट वन थिंग यू हैव टू फोकस ऑन, बट द एंटायर मार्केटिंग, ऑल द कॉन्सेप्ट्स ऑफ मार्केटिंग, दैट इज इंटीग्रेटेड मार्केटिंग. डू यू अंडरस्टैंड? ओके, साथ साथ लर्न भी करना है. सो हम पढ़ रहे हैं अभी मीन्स, अवेलेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी, प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट, सेलिंग एंड प्रमोटिंग, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग. देन द लास्ट पॉइंट इज एक्चुअली ईजी, बिकॉज हमारा जो टारगेट है, जो एंड है, वो तो प्रॉफिट ही है. बस ये प्रॉफिट कैसे आएगा? हियर द प्रॉफिट विल बी अर्नड थ्रू वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन. ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस करो, अपने आप प्रॉफिट हो जाएगा. बिकॉज सेलिंग वॉज नो प्रॉब्लम, ज्यादा प्रोड्यूस करोगे तो प्रॉफिट हो जाएगा. हियर प्रॉफिट थ्रू प्रोडक्ट क्वालिटी. कैसे प्रॉफिट आएगा? प्रोडक्ट की क्वालिटी पर फोकस करके. यहां कैसे प्रॉफिट आएगा? प्रॉफिट थ्रू ज्यादा से ज्यादा सेल करके, सेल्स वॉल्यूम. देन यहां कैसे प्रॉफिट आएगा? प्रॉफिट थ्रू कस्टमर सेटिस्फेक्शन. और यहां कैसे प्रॉफिट आएगा? प्रॉफिट थ्रू कस्टमर सेटिस्फेक्शन एंड सोशल वेलफेयर. कस्टमर सेटिस्फेक्शन एंड सोशल वेलफेयर. वैसे आज के समय में कस्टमर्स इतने अवेयर हो गए हैं, दे ऑल्सो लुक फॉर प्रोडक्ट्स जो एनवायरमेंट के लिए भी अच्छे हों. लाइक नाउ अडेज पीपल आर शिफ्टिंग मोर फ्रॉम प्लास्टिक टू अदर मेटल्स लाइक स्टील और ग्लास. लाइक जो लोग ज्यादा अवेयर हो गए हैं, लेट्स से इन देयर किचन, दे विल रिमूव ऑल द यूटेंसिल्स विच आर ऑफ प्लास्टिक एंड रिप्लेस इट विद आइदर स्टील और ग्लास. दिस इज जस्ट वन कॉन्सेप्ट. इसमें तो हेल्थ फैक्टर जैसे बीच में आ गया, हेल्थ ऑल्सो एंड एनवायरमेंट एज वेल. और इफ यू गो टू बाई एनी प्रोडक्ट, तो आजकल ज्यादा ज्यादा कैंपेन्स भी होते हैं कि हम बिल्कुल एनवायरमेंट का ध्यान रखते हैं, हम बिल्कुल वेस्ट जेनरेट नहीं करते, या हम पोल्यूशन जेनरेट नहीं करते, या हम सिंगल यूज प्लास्टिक यूज नहीं करते. ऐसे ऐसे कंपनीज अपने बारे में बताती है. एंड जो कस्टमर्स थोड़े अवेयर हैं, वो सच में ऐसी ही कंपनीज के प्रोडक्ट्स खरीदना प्रेफर करेंगे, राइट? ओके, सो प्रॉफिट थ्रू कस्टमर सेटिस्फेक्शन एंड सोशल वेलफेयर. ये आपको लर्न करना होगा वैसे बाय हार्ट. स्टार्टिंग पॉइंट और एंड्स वाला इजी है, बीच में दो में कई बार बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है, मिक्स हो जाता है माइंड में. सो
So give 2 minutes, read it nicely, then close it and I'll ask you any random point. एक बार 2 मिनट इसको अच्छे से पढ़ लो, ओके? ओके, read it for 2 minutes. Yes, are you able to memorize it? चलिए अब इसको आप बंद कर दीजिए, बुक एंड नोटबुक बोथ, एंड लेट मी आस्क यू एनी पॉइंट. सो अथर्व बताइए, मेन फोकस ऑफ सोसाइटल कॉन्सेप्ट. Right. Yes. Sara, main focus of selling concept. Selling. Product improvement is product concept. Existing product. Samriddhi. Means of selling concept. Selling and promoting. Atharv, main focus of production concept. Right, Sara. Starting point of selling concept. Samriddhi, means of society marketing concept. Right, Atharv, ends of selling concept. Sara, main focus of product concept. Samriddhi, ends of production concept. चलिए जी, हमारे एक टॉपिक कंप्लीट हो चुका है मार्केटिंग चैप्टर में, एंड इट वाज एक्चुअली एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक, मार्केटिंग मैनेजमेंट फिलोसफीज. नाउ मूविंग ऑन टू द फीचर्स ऑफ मार्केटिंग. फीचर्स ऑफ मार्केटिंग, आर यू रेडी फॉर दिस? नाउ इसमें हमें 4 फीचर्स के बारे में बात करनी है. नीड्स एंड वॉन्ट्स. प्रॉपर मार्केटिंग की डेफिनेशन भी मैं आपको लिखवाऊंगी. क्रिएटिंग अ मार्केट ऑफरिंग. एक्सचेंज मैकेनिज्म एंड कस्टमर वैल्यू. NCEC से आप याद रख सकते हैं. ओनली 4 फीचर्स. सो बेसिकली हियर वील टॉक अबाउट कि मार्केटिंग में कौन सी चीजें हमेशा प्रेजेंट होती हैं, मार्केटिंग में हमेशा क्या चीजें होनी ही चाहिए. सो दोज आर द फीचर्स ऑफ मार्केटिंग. प्लीज राइट दिस. रिटन. Needs and wants, creating a market offering, customer value, exchange mechanism. Are we ready to start?
start. Okay. चलिए वैसे आगे. ओके तो सबसे पहला पॉइंट है नीड्स एंड वॉन्ट्स. एंड आई थिंक दिस इज इजी बिकॉज हम मार्केटिंग में यही बात कर रहे हैं ना अभी तक कि कस्टमर की नीड्स और वॉन्ट्स को समझो, आइडेंटिफाई करो एंड अकॉर्डिंगली डिवेलप द प्रोडक्ट. सो दिस इज व्हाट नीड्स एंड वॉन्ट्स. एक बार पढ़ते हैं बुक से. ओपन इन योर बुक पेज 299 के आसपास मिलेगा. द प्रोसेस ऑफ मार्केटिंग हेल्प्स इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स इन ऑब्टेनिंग व्हाट दे नीड एंड वांट. दैट्स द प्राइमरी रीजन और मोटिवेशन फॉर पीपल टू एंगेज इन द प्रोसेस ऑफ मार्केटिंग इज टू सैटिस्फाई सम ऑफ देयर नीड्स और वांट्स. इन अदर वर्ड्स अंडरलाइन दिस. The focus of the marketing process is on satisfaction of the needs and wants of individuals and organizations. What is a need? Need is a state of felt deprivation or feeling of being deprived of something. If unsatisfied, it leaves the person unhappy and uncomfortable. अभी तो आपने नीड हायरार्की थ्योरी भी पढ़ी है डायरेक्टिंग चैप्टर में. सो यू नो नीड क्या होती है. समथिंग जो पूरी नहीं हो रही अभी बट आई वॉन्ट इट. लेट्स से हंगर इज अ नीड. इट्स अ स्टेट ऑफ फेल्ट डेप्रिवेशन और अ फीलिंग ऑफ बींग डिप्राइव्ड ऑफ समथिंग. और अगर ये सेटिस्फाई ना हो तो इट विल मेक अ पर्सन अनहैप्पी एंड अनकम्फर्टेबल. For example, on getting hungry, we become uncomfortable and start looking for objects that are capable of satisfying our hunger. Needs are basic to human beings and do not pertain to a particular product. Wants. There is a difference between needs and wants actually. Need, aapko samajh mein aa gaya? A feeling of being deprived of something, like hunger is a need. But want. Agar aapko bhook lagi hai and if I ask you, what do you want to eat? Now that, whatever you say, I want to eat roti and vegetable or rice, or maybe for a South Indian, he or she will say sambar dosa, then that is a want. Wants, on the other hand, are culturally defined objects. Jaise culture pe depend karta hai. Jaise abhi hum North Indian or South Indian ki baat kare to, the wants can be different. Maybe you, a North Indian would want to eat, as I said, chapati or vegetable with it. South Indian would want to eat maybe rice or dosa. So, jo wants hoti hain, wo hamari culturally defined hoti hain. That are potential satisfiers of needs. In other words, human needs shaped by such factors such as culture, personality, religion are called wants. Hamari wants हमारे कल्चर से, पर्सनालिटी से, रिलीजन से डिफाइन हो सकती है. ये भी हो सकता है कि एक साउथ इंडियन ऑल्सो मे वॉन्ट चपाती और वेजिटेबल बिकॉज ही लाइक्स इट, ही और शी लाइक्स इट, वो उसकी पर्सनालिटी है. तो कल्चर इज वन फैक्टर, पर्सनालिटी और रिलीजन, इससे हमारी वॉन्ट्स डिफाइन होती है. डू यू अंडरस्टैंड? A basic need for food, for example, may take various forms such as want for dosa and rice for a South Indian and chapati and vegetables for a North Indian person. Ek marketer ki job hoti hai is to identify the needs of the target customers and develop products and services that satisfy such needs. Baat samajh mein aati hai? आई थिंक ईजी पॉइंट है. सब कुछ इसमें आपको वर्ड टू वर्ड लर्न नहीं करना है. मेन मेन पॉइंट्स.
the focus of the marketing process is on satisfaction of the needs and wants of individuals and organizations. A need is a state of felt deprivation. You feel deprived of something or feeling of being deprived of something. अगर आपकी नीड पूरी ना हो तो यू विल फील अनकंफर्टेबल और अनहैप्पी. इफ अनसैटिस्फाइड इट लीव्स अ पर्सन अनहैप्पी एंड अनकंफर्टेबल. वॉन्ट्स are potential satisfiers of needs. And are shaped by such factors as, bataiye, which factors? Correct. As culture, personality, and religion. आगे चल सकते हैं. Okay. ना एग्जाम्पल ले रहे हैं हम. अ बेसिक नीड फॉर फूड मे टेक वेरियस फॉर्म्स सच एज वॉन्ट फॉर मे टेक वेरियस फॉर्म्स सच एज Want for dosa and rice, for a South Indian, and chapati and vegetables, for a North Indian. लास्ट पॉइंट कि एक मार्केटर का काम होता है टू आइडेंटिफाई द नीड्स एंड डेवलप प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज दैट कैन सैटिस्फाई सच नीड्स. अ मार्केटर्स जॉब इन एन ऑर्गेनाइजेशन इज टू आइडेंटिफाई नीड्स of the target customers and develop goods and services that satisfy such needs.
यहाँ तक लिखे। क्लियर? राइट क्वेश्चन। चलिए तो आज के लिए इतना ही है। सो वी हैव कवर्ड मार्केटिंग मैनेजमेंट फिलोसफीज एंड वी हैव स्टार्टेड विद फीचर्स ऑफ मार्केटिंग। बस धीरे धीरे ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। सो नाउ टेक अ ब्रेक एंड मीट मी फॉर अकाउंट्स।